Hi friends, Dr. Suyash here, All India Rank 56, first attempt. Sorry for the long break, I was busy working on something that might help aspirants in the long run. Me and my batchmates, the officers of Batch 2018, have created a combined guidance channel and an FB page for you all. The link has been posted in the description below. I realized that many of you were eagerly waiting for the videos. It takes time to make good quality videos and I did not want to compromise on the quality or content of our videos. Because of the busy schedule, I have not been able to reply to your calls, messages and comments. Please pardon me guys, I'll have more time in the coming days and I'll try my best to reply and answer your doubts. Don't worry, I'll always be there to guide you in your UPSC journey and beyond. Today's topic is essay preparation, so let's get started. Please have a look at the initiative of our batch, Batch 2018, the UPSC guidance page, FB page and YouTube channel. On your left, you can see the UPSC Guidance Initiative of Batch 2018. This is the channel of our batch. In the playlists, you can find different topics and the guidance videos of officers of Batch 2018. And on the extreme right, you find the FB page. On this page, we'll post links to our resources, our materials that we have used for UPSC preparation, and links to our videos. You can also ask us your doubts on this page. Please subscribe to it, follow it, and make use of this opportunity to help yourself in this UPSC journey. Guys, you would not find 100, 200 officers coming together to guide you anywhere else. So please make use of this opportunity. Now the contents of this video are the important essay topics, basics, preparation sources, introduction, brainstorming, approaches for brainstorming, conclusion, edge for gaining extra marks, how and when to practice essays, and an example of essay practice. Now if you look at the important topics in the previous 5 to 10 years, we can divide them as per our GS papers. So there are certain topics which can be studied along with GS1, GS2, GS3, GS4, and there are certain other topics as well. So why have we divided our topics into these segments? Take for example this NCERT, Indian Economic Development, Class 11th NCERT. While you are reading this NCERT, your mind is focusing only on your GS aspects, GS3, Economics. But if you are also thinking from the point of view of essays, aapko ye samajh aayega ki usme kuch aise points bhi hai jo aap essay mein likh sakte ho. For example, if you look at this, agriculture during pre-British India, it can form a part of your introductory paragraphs. The French traveler Bernier described 17th century Bengal in the following way. The knowledge I have acquired of Bengal in 2 visits inclines me to believe that it is richer than Egypt. So such lines can be used, the whole paragraph or a few lines from this paragraph can be used in your introductory sentences or while writing the historical aspects. If the essay is about say agriculture or about economic development, and you can highlight the economic exploitation of India using these lines. Then there is another example, organically produced cotton in Maharashtra. In 1995, when Kisan Mehta of Prakruti, an NGO, first suggested that cotton, the biggest user of chemical pesticides, could be grown organically, the then director of the Central Institute for Cotton Research, Nagpur, famously remarked, "Do you want India to go naked? At present, as many as 130 farmers have committed 1200 acres of land to grow cotton organically on the International Federation of Organic Culture Movement standards." This paragraph has been taken from the same NCERT page 111, and you can see that while reading your GS, you can find certain topics, certain paragraphs, certain lines that can be used in particular essays. इसीलिए हमने टॉपिक्स को जीएस वाइज डिवाइड कर लिया है सो दैट जब आप जीएस पढ़ रहे हो तो साथ ही साथ आप एसए का भी प्रिपरेशन कर लो. नाउ कमिंग टू द बेसिक्स, द फर्स्ट थिंग इज चूजिंग द राइट टॉपिक. कैसे चूज करना है राइट टॉपिक? यू शुड अंडरस्टैंड द टॉपिक, थिंक ओवर इट, और ये देखना है कि आपके पास उसके लिए उतना मटेरियल है या नहीं. चूज टॉपिक्स फ्रॉम बोथ द सेक्शंस इन द फर्स्ट 5 मिनट्स. सो इन योर एसए पेपर विच इज द फर्स्ट पेपर ऑफ योर एग्जाम, यू हैव टू sections, सेक्शन ए सेक्शन बी, जिसमें हर एक में चार चार essays होते हैं, उसमें से एक essay लिखना होता है. सो पहले ही दोनों sections में से कौन सा essay लिखना है वो choose करके रखो. Why am I saying that?
because choosing the topic of section B later can result in committing selection errors in hurry. फर्स्ट ऐसे लिखने के बाद शायद आप थक जाओ या आपके पास टाइम कम बचे, और आप सेकेंड ऐसे अगर तब चूज़ करोगे तो शायद आप उसमें गलतियाँ कर लो. तो पहले ही दोनों ऐसे के टॉपिक्स चूज़ करने हैं. नाउ हाउ टू चूज़ द राइट टॉपिक. डू यू अंडरस्टैंड द टॉपिक वेल? डू यू हैव इन्फॉर्मेशन ऑन द टॉपिक? कैन यू राइट 1000 वर्ड्स ऑन दैट टॉपिक? डू यू हैव रिलेटेड कोट्स, डेटा, एग्जाम्पल, एनेक्डोट्स? अगर ये क्वेश्चंस का आंसर येस आता है तो वो टॉपिक चूज़ करना है. डू नॉट बी इमोशनल एंड चूज़ अ टॉपिक जो आपको बहुत पैशनेट लगता हो. बी अ लिटिल प्रैग्मेटिक. आपको जिसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है, जिसके बारे में आप बहुत लिख सकते हो, जिसके ऊपर आपके पास कोट्स वगैरह रेडी हैं, वो टॉपिक चूज़ करना है. नाउ टाइम मैनेजमेंट. यू गेट 1.5 आवर्स, 90 मिनट्स फॉर एवरी एसे. ब्रेनस्टॉर्मिंग और प्रेजेंटेशन वगैरह सब मिला के आप 15 मिनट्स पर एसे ले लो, और राइटिंग पार्ट आप कर लो 60 to 75 मिनट्स में. डू नॉट स्पेंड मोर देन 1.5 आवर्स ऑन द फर्स्ट एसे, नहीं तो सेकेंड एसे के लिए आपके पास टाइम कम बचेगा. नाउ इफ यू लुक एट आर एसे पेपर, 2017 एसे पेपर, तो उसमें सेक्शन ए में ये चार टॉपिक्स थे, सेक्शन बी में और चार टॉपिक्स थे. इफ़ यू लुक एट सेक्शन ए, द फर्स्ट पार्ट फार्मिंग हैज द फर्स्ट एसे फार्मिंग हैज़ लॉस्ट द एबिलिटी टू बी अ सोर्स ऑफ सब्सिस्टेंस फॉर मेजॉरिटी ऑफ फार्मर्स इन इंडिया. दिस टॉपिक वॉज क्वाइट टेम्पटिंग, क्योंकि हम इसको एग्रीकल्चर के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो इसको भी बहुत अच्छे से पढ़ते हैं. सो आई हैड लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन, बट देन इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो जाती कि मुझे सॉर्ट आउट करना मुश्किल हो जाता कि क्या लिखें और क्या ना लिखें. और मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा ग्लूमी पिक्चर आएगा उसमें, बिकॉज द कंडीशन ऑफ फार्मर्स, उसमें बहुत ऑप्टिमिज्म लिखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता मेरे लिए. सो देन आई चोज द थर्ड टॉपिक, डेस्टिनी ऑफ अ नेशन इज शेप्ड इन इट्स क्लासरूम्स. मुझे लगा कि पहला ऐसे अगर मैं इस तरीके का लिखूंगा तो उसमें मैं अच्छा लिख भी पाऊंगा, मेरे पास एग्जाम्पल्स भी हैं, एंड उससे थोड़ा सा ऑप्टिमिज्म क्रिएट कर पाऊंगा मैं. इन द सेकेंड पार्ट द ओनली एसे दैट आई कुड राइट वॉज फुलफिलमेंट ऑफ न्यू वुमेन इन इंडिया इज अ मिथ. अगर ये ऐसे ना होता तो दूसरे ऐसे में अटेम्प्ट कर लेता, बट वो इतने अच्छे से नहीं लिख पाता. आई हैव चोजन दीज टॉपिक्स बिकॉज आई हैड ऑलरेडी प्रिपेयर्ड दीज टॉपिक्स ड्यूरिंग माई प्रिपेरेशन डेज. नाउ वाइल्ड राइटिंग वी हैव टू स्टिक टू द टॉपिक. रिमाइंड योर सेल्फ एवरी 10 मिनट्स कि हमें टॉपिक के अकॉर्डिंग लिखना है. जैसे एजुकेशन के बारे में हमारे पास बहुत सारा इन्फॉर्मेशन है, बट दे हैव स्पेसिफिकली फोकस्ड ऑन डेस्टिनी ऑफ अ नेशन इज मेड इन इट्स क्लासरूम्स, राइट? तो हमें डेस्टिनी ऑफ अ नेशन इज शेप्ड इन इट्स क्लासरूम्स, सो हमें उसके अकॉर्डिंग एजुकेशन का जो भी डेटा है उसको मॉडिफाई करके लिखना है, राइट? सो स्टिक टू द टॉपिक. रिमाइंड योर सेल्फ एवरी 10 मिनट्स. फोकस ऑन विड्थ रादर देन डेप्थ. ऐसे होलिस्टिक, मल्टी डायमेंशनल होना चाहिए, ये सब लोग बोलते हैं, विच इज़ वेरी करेक्ट. किसी एक पॉइंट को लेके बहुत डेप्थ में नहीं घुसना है, सारे पर्सपेक्टिव से आपका ऐसे होना चाहिए. स्ट्रक्चर एंड फ्लो. स्ट्रक्चर एंड फ्लो इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अदरवाइज इट विल सीम लाइक एन एक्सटेंडेड जीएस आंसर. एक ऐसा लगेगा कि आप बस आंसर कर रहे हो कोई जीएस का क्वेश्चन. सो वैसे नहीं करना है, आप पहले ब्रेनस्टॉर्म करके पॉइंट्स निकालो, उसको सीक्वेंस में लिखो या सीक्वेंस अपने दिमाग में रख लो और उसके अकॉर्डिंग आप लिखते जाओ. आई विल टेल यू हाउ टू मेंटेन द फ्लो एंड द स्ट्रक्चर ऑफ द एसे लेटर. पैराग्राफ वाइज लिखना है, येस. मेक स्मॉल पैराग्राफ्स बिकॉज लार्ज पैराग्राफ्स बिकम वेरी मोनोटोनस और बोरिंग से हो जाते हैं. सब हेडिंग्स, कुछ लोग सब हेडिंग्स भी लिखते हैं. आई प्रिफर टू अंडरलाइन द की वर्ड्स इन माई पैराग्राफ्स. दीज थिंग्स बिकम ईजियर वैन यू ब्रेन स्टॉम वैन यू हैव अ लॉट ऑफ पॉइंट्स ऑन दैट एसे. जब आप शॉर्ट में पॉइंट्स, रफ में पॉइंट्स लिखते हो और उसको सीक्वेंस डालते हो तो आपका ऐसे बहुत स्ट्रक्चर्ड लगता है. And should you take a stand? Yes, definitely. You have to take a stand, but there should be a balanced approach overall. For example, the second essay, Fulfillment of New Women is a Myth, in India is a Myth. Even if you think it's a myth, try not to leave the examiner with a gloomy picture. Aap jo reality hai, wo unke saamne rakho. Be passionate about your stand, ki yes, it's still a myth. The condition of women in my country is still deplorable in many parts, but then there are certain positive examples as well. To usko balance karna hai. लैंग्वेज एंड ग्रामर. कीप योर लैंग्वेज सिंपल. आपके विचार बड़े होने चाहिए, लैंग्वेज बहुत बड़ी बहुत भारी हो ज़रूरी नहीं है. येस, इम्प्रूव योर वोकैबुलरी ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन, बट देयर शुड बी अ नो डिक्शनरी पॉलिसी. आप एग्जामिनर अगर होते तो आप खुद ये नहीं पसंद करते कि आपको बार बार डिक्शनरी खोलनी पड़ रही है. सो अवॉइड लार्ज सेंटेंसेस, अवॉइड
heavy jargons, break your thoughts into smaller sentences. Creative use of language is good, but avoid basic grammatical errors. प्रेजेंटेशन के लिए आपके पास टाइम होगा. जीएस में शायद आपके पास टाइम ना हो, बट एसेज में यू गेट 90 मिनट्स, जिसमें 15 मिनट्स आप सोचो और उसके बाद अगर लिखना स्टार्ट कर दो तो यस 1000 वर्ड्स आप लिख सकते हो और आपके पास फिर भी 5-10 मिनट एक्स्ट्रा बच सकते हैं. तो दैट टाइम यू हैव टू यूज़ फॉर इम्प्रूविंग द प्रेजेंटेशन, ओवरऑल प्रेजेंटेशन ऑफ द एसे. इफ़ यू हैव रिटन इट विथ अ ब्लू पेन, अंडरलाइन इट यूजिंग अ ब्लैक पेन. अंडरलाइन द कोट्स, द की वर्ड्स इन ईच पैराग्राफ, योर सब हेडिंग्स. Let the first page be in beautiful handwriting because it's your first impression. And yes, what differentiates an essay from a routine answer, from a GS answer, is its emotional aspect. Agar aapka essay kisi ke dil ko chhu raha hai, toh yes, definitely you are going to make a good impact aur aapko achhe marks milenge. Now the preparation sources. Now if you look at the time invested in reading, say GS3 and essay, यू विल फाइंड दैट GS3 हम पूरा साल पढ़ते हैं. ऑल्दो दोनों को 250 मार्क्स हैं, पर GS3 ऑलमोस्ट एवरी डे वी रीड इट इन द फॉर्म ऑफ करंट अफेयर्स या इकोनॉमिक्स या वॉट एवर. वो सब पढ़ के भी मुझे 133 मार्क्स मिले हैं उसमें, जो कि एक अच्छा स्कोर है, बट स्टिल इट इज़ लेस. बट इन एसे आई हैव इन्वेस्टेड ऑलमोस्ट 1/10 ऑफ द टाइम एंड येट आई हैव स्कोर्ड 154 मार्क्स. तो द पॉइंट ऑफ टेलिंग दिस इज ऐसे को भी इम्पोर्टेंस दो, क्योंकि वो आपकी स्कोरिंग इम्प्रूव करेगा. द सोर्सेस आर GS प्लस करंट अफेयर्स प्रिपरेशन. यस, जब आप GS पढ़ रहे हो तभी ऐसे की प्रिपरेशन होती है, बट जैसे हमने टॉपिक्स GS वाइज डिवाइड कर लिए थे तो उसकी वजह से ये होगा कि यू विल थिंक ऑन दोज टॉपिक्स वाइल रीडिंग योर GS, वाइल रीडिंग योर बेसिक टेक्स्ट बुक्स. और उसमें अगर आपको लगता है कि यस, ये पार्ट में इंट्रो में डाल सकता हूँ, ये कंक्लूजन में डाल सकता हूँ, ये एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया हुआ है इस NCERT में या इस टेक्स्ट बुक में या किसी आर्टिकल में, तो यू कैन कॉपी पेस्ट इट इन योर एसे सेक्शन. देन योजना एंड कुरुक्षेत्र, एक्सलेंट सोर्सेस. पिछले 1-2 साल की योजना अगर आपको मिल सके तो वो ले लो. पूरी कवर टू कवर पढ़ना ज़रूरी नहीं है. इट इज़ नॉट नेसेसरी टू रीड योजना कवर टू कवर. एवरी योजना इज बेस्ड ऑन अ सर्टन थीम, अ टॉपिक. दैट थीम कैन फॉर्म अ पार्ट ऑफ योर GS क्वेश्चन, अ पोटेंशियल GS क्वेश्चन और अ पोटेंशियल एसे. तो आपको क्या करना है, एटलीस्ट उसका फर्स्ट पेज पढ़ना है योजना का, एंड अंदर के आर्टिकल्स में से कुछ आर्टिकल्स जो आपको एक होलिस्टिक पिक्चर दें वो आर्टिकल्स पढ़ो. प्लस योजना में कुछ बॉक्सेस दिए हुए होते हैं हर आर्टिकल में, जिसमें उस पेज का सबसे इंपॉर्टेंट पैराग्राफ दिया हुआ होता है, तो एटलीस्ट उतना पढ़ लो ताकि आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हो. सो यू कैन रीड योजना दैट वे, जस्ट स्किम थ्रू इट. एंड कुरुक्षेत्र भी अच्छा है, बट योजना इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. देन यू शुड हैव सर्टन कोटेबल एग्जाम्पल्स, कुछ रियल लाइफ एग्जाम्पल्स, एनेक्डोट्स अगर आपको चाहिए तो आई फाउंड दिस वेबसाइट वेरी यूजफुल, द बेटर इंडिया .com. जस्ट गो थ्रू इट वेन यू आर फ्री. नीति आयोग वेबसाइट इज़ अ गुड सोर्स अगेन. नीति आयोग वेबसाइट पर कुछ ब्लॉग्स होते हैं जो, नीति आयोग इज़ बेसिकली द ब्रेन ऑफ आर गवर्नमेंट, तो उनके दिमाग में जो चल रहा है वो आपको उनके ब्लॉग पर मिलेगा. तो अगर आप वो पढ़ते हो तो दैट कैन बी अ पोटेंशियल क्वेश्चन. फॉर एग्जाम्पल देर आर सर्टन फ्यूचरिस्टिक टॉपिक्स लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड ऑल, सो उसके बारे में अगर आप कुछ ब्लॉग्स पढ़ो तो आपके पास कुछ अच्छे पॉइंट्स होंगे. गेटिंग इंडिया बैक ऑन ट्रैक, GIBOT एंड री इमेजिनिंग इंडिया, दीज वर अ फ्यू एक्स्ट्रा सोर्सेज दैट आई हैड यूज और जो मुझे बहुत अच्छे लगे थे तो मैंने उनको यहाँ मैंशन किया है. बट लेट मी टेल यू, इट इज़ नॉट मैंडेटरी. नॉवेल्स एंड मैगजीन्स, यू मे फॉलो दैम इफ यू हैव टाइम. स्पीचेस बाय मोदी जी लाइक मन की बात, हमीद अंसारी सर स्पीचेस, प्रेसिडेंट्स, वाइस प्रेसिडेंट्स एंड स्पीचेस ऑफ ग्रेट लीडर्स. अगेन एवरी स्पीच इज बेस्ड ऑन अ थीम एंड इट इज़ जस्ट लाइक एन एसे. इट हैज़ अ गुड इंट्रोडक्शन, अ पॉजिटिव कंक्लूजन और बॉडी में बहुत सारे पॉइंट्स कवर किए होते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं, सो यू कैन गेट वेरी गुड पॉइंट्स फ्रॉम दीज स्पीचेस. दीज सोर्सेस, द एक्स्ट्रा सोर्सेस हैव बीन मैंशनड इन अनदर वीडियो ऑन आर यूट्यूब चैनल. The video is unconventional methods that helped me in the UPSC examination. So, आपके पास अगर time हो तो आप please इसको fast एक बार देख लीजिए. So now, this is what I was talking about, योजना. ये एक योजना है जिसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा, but एक योजना आई थी वुमन एम्पावरमेंट पे, जिसका first page मैंने अच्छे से पढ़ा था. First page में एक summary दी हुई होती है which will help you in your essay as well as GS. So you can use that.
व्हाट आई हैड डन वाज पिछले 1-2 साल की योजना का जो फर्स्ट पेज है उनकी फोटो कॉपीज करके उसका एक फोल्डर बना लिया था. सो दैट वे आई हैड एटलीस्ट 20 टॉपिक्स, 15 to 20 टॉपिक्स जिसकी समरी मेरे पास रेडी थी जो मैं कहीं भी एसेज में या जीएस में यूज़ कर सकता था. सो दैट इज़ अ गुड वे ऑफ डूइंग इट. एंड दिस इज द बुक दैट आई वॉज टॉकिंग अबाउट, गेटिंग इंडिया बैक ऑन ट्रैक. इफ यू हैव टाइम एंड मनी यू कैन बाय इट. ट्रस्ट मी, इट वॉन्ट बी अ वेस्टेज ऑफ योर टाइम एंड मनी. बिकॉज अगर इसका दिस इज़ दी इंडेक्स ऑफ दिस बुक एंड इफ यू सी इसके इंडेक्स में जो टॉपिक्स हैं दोज कैन बी रियली गुड एसेज और जीएस क्वेश्चंस भी हो सकते हैं. और ये बहुत अच्छे बड़े लोगों ने लिखी हुई किताबें हैं लाइक विवेक देबरॉय सर. सो इट इज़ अ वेरी गुड बुक. देन ऑन द एक्सट्रीम लेफ्ट यू कैन सी दिस इज़ मन की बात. मन की बात आप पढ़ भी सकते हो गवर्नमेंट वेबसाइट पे. आप गूगल सर्च कर लो, उसमें कुछ बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स आपको दिखेंगे. तो वो एग्जाम्पल्स आप अपने एक एसे में भी लिख सकते हो. द सेकेंड पिक इज़ ऑफ द नीति गवर्नमेंट, नीति आयोग ब्लॉग, द गवर्नमेंट ब्लॉग्स. तो उसमें कुछ बहुत अच्छे टॉपिक्स होते हैं. दीज कैन बी यूज इन योर एसेज एज वेल, या इनके ऊपर एक अलग से एसे आ सकता है. सो इट्स ऑलवेज गुड टू लाइक कीप चेकिंग दीज नीति आयोग वेबसाइट एंड द ब्लॉग्स. एंड द थर्ड पिक कंसिस्ट ऑफ रिसोर्स बुक. ये आपको, दिस इज़ अ 2015 रिसोर्स बुक विच कैन बी फाउंड ऑन द नीति आयोग वेबसाइट. अगर आप गूगल सर्च करो तो आपको ये मिल जाएगा. तो उसमें क्या किया हुआ है, दे हैव डिवाइडेड द होल बुक इन टू सेक्शंस लाइक चाइल्ड प्रोटेक्शन, एजुकेशन, एनवायरमेंट एंड सोशल इंक्लूजन, फाइनेंशियल इंक्लूजन. दीज आर इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर योर जीएस एंड एसए. और इन टॉपिक्स के ऊपर जो अच्छे एग्जाम्पल्स एंड गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स हैं वो इस रिसोर्स बुक में दिए हुए हैं. सो यू कैन रीड दोज. फॉर एग्जाम्पल अगर आप इसमें एजुकेशन देखो तो एजुकेशन में दे हैव मैंशनड पोर्टा केबेंस जो छत्तीसगढ़ का इनिशिएटिव है इन द लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म अफेक्टेड एरियाज. प्रतिभा पर्व है मध्य प्रदेश में, या फिर माइग्रेशन कार्ड सॉफ्टवेयर है विच इज़ यूज फॉर ट्रैकिंग एंड एजुकेटिंग माइग्रेंट चिल्ड्रन इन गुजरात. ऐसे कुछ बहुत यूनिक एग्जाम्पल्स इसमें दिए हुए हैं एंड दे हैव डिवाइडेड इन टू टॉपिक्स. सो दिस विल हेल्प यू इन योर एसे प्रिपरेशन. देन द नेक्स्ट थिंग इज़ योर डेली करंट अफेयर्स. जब आप करंट अफेयर्स पढ़ते हो तो हमारा ओरिएंटेशन बेसिकली जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से होता है जो मुझे सही नहीं लगता. रीड योर एडिटोरियल्स एज इफ दे आर गोइंग टू हेल्प यू फॉर योर एसेज, बिकॉज एवरी एडिटोरियल इज़ बेस्ड ऑन अ टॉपिक एंड इट इज़ लाइक अ मिनी एसे. उसका एक बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन होता है, कुछ बॉडी में पार्ट होता है और कंक्लूजन होता है, कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं. सो यू कैन टेक इंट्रो कंक्लूजन पार्ट्स फ्रॉम दीज एडिटोरियल्स. फॉर एग्जाम्पल अगर आप वुमेन के ऊपर ऐसे लिख रहे हो तो दिस वॉज एन आर्टिकल जो द हिंदू में आया हुआ था. उसके इंट्रोडक्शन में एक स्टोरी या एनेक्डोट दिया हुआ है जिसमें बताया है कि अ गर्ल डाइड इन आसाम्स बक्सा डिस्ट्रिक्ट. मैगट्स हैड फाउंड देयर वे इन टू हर स्टमक बिकॉज शी हैड यूज्ड अ रैक ड्यूरिंग हर पीरियड्स. हर पेरेंट्स रिफ्यूज टू ट्रीट हर एज दे थॉट शी वॉज प्रेगनेंट. इवेंचुअली इट वॉज टू लेट इवन दो शी वॉज टेकन टू अ हॉस्पिटल. सो दिस हैपन्स बिकॉज लार्ज नंबर ऑफ वुमेन इन आर कंट्री आर स्टिल डिनाइड एक्सेस टू बेसिक फैसिलिटीज लाइक सैनिटरी पैड्स एंड गवर्नमेंट पॉलिसीज आर नॉट हेल्पिंग. फॉर एग्जाम्पल सैनिटरी पैड्स पे GST लगाया हुआ है बट कुछ नॉन असेंशियल चीज़ें जैसे बिंदीज एंड बैंगल्स उस पर GST नहीं है. सो दिस इज़ वॉट दिस आर्टिकल हाईलाइट्स. सो ऐसे जब आप एडिटोरियल्स पढ़ रहे हो या करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो या कोई भी चीज़, तो ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो और उसको ऐसे में कंपाइल करो. फॉर एग्जाम्पल PT 365 विच इज़ विजन्स वेरी कॉमनली यूज मटीरियल फॉर प्रिलिम्स. सो हम ये करते हैं कि प्रिलिम्स होने के बाद प्रिलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको छोड़ देते हैं एंड देन वी गो ऑन टू रीड मेन्स एंड ऐसे टॉपिक्स. बट ऐसा मत कीजिए, प्रिलिम्स के लिए भी जो पढ़ा है वो ऐसे के काम आ सकता है. फॉर एग्जाम्पल अगर आप इसका टेबल ऑफ कंटेंट देखो PT 365 का, तो उसमें यू कैन सी जेंडर रिलेटेड इशू. सो जेंडर रिलेटेड इश्यूज़ अगर वुमेन के ऊपर ऐसे लिखना है तो यू कैन यूज़ दीज पॉइंट्स, दीज फॉडो पॉइंट्स इन योर एसेज. फॉर एग्जाम्पल जेंडर गैप रिपोर्ट के बारे में बताया हुआ है, ट्रिपल तलाक, चेंजेस इन द डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, सेक्स रेशियो इन हरियाणा, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट, या फिर नेशनल वुमेन्स पार्लियामेंट, मातृत्व सहयोग योजना या प्रधानमंत्री मातृत्व विकास योजना जिसको कहते हैं, पिंक इनिशिएटिव्स, सखी, वन स्टॉप सेंटर स्कीम या प्रेरणा स्कीम. दीज ऑल थिंग्स हैव बीन मेंशन.
तो मैं ये करता था कि प्रिलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट है उसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स मैंने इंडेक्स में ही लिख लिए थे. सो दीज गेव मी सम एक्स्ट्रा पॉइंट्स टू बी रिटन इन माई GS मेन्स आंसर एज वेल एज essay. सो आप भी ये कर सकते हो. एंड कुछ ऐसे बुकलेट्स होती हैं जिसमें गवर्नमेंट स्कीम्स मेंशनड है, तो अगर वुमेन पे ऐसे है तो ऐसे वुमेन का मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो अगर उस पे ऐसे है तो वो स्कीम्स आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हो, राइट? सो आई एम टेलिंग दिस बिकॉज जो भी आप पढ़ रहे हो रूटीनली, जैसे प्रिलिम्स के लिए पढ़ रहे हो सपोज PT 365, या द हिंदू पढ़ रहे हो, या NCERTs पढ़ रहे हो, तो उसमें भी ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत अच्छे पॉइंट्स मिलेंगे. तो ऐसे की आपकी प्रिपरेशन ऐसे करनी है साइमल्टेनियसली. नाउ गोइंग ऑन टू द ऐसे इंट्रोडक्शन, इंट्रो कैसा होना चाहिए? ऐसे का इंट्रोडक्शन गिव्स इट्स फर्स्ट इम्प्रेशन. इट हैज़ टू हैव सम इमोशन इन इट. यू हैव टू डेवलप इंटरेस्ट इन द टॉपिक. जो भी टॉपिक आप ले रहे हो उसको पहले समझाओ कि ये टॉपिक क्या है, उसमें इंटरेस्ट डेवलप करो. डू नॉट मेक इट बोरिंग, डू नॉट मेक इट मोर टेक्निकल, या GS आंसर की तरह बुकिश डेफिनेशन मत दो. यू कैन स्टार्ट इट विद अ स्टोरी, विद एन एनेक्डोट. एनेक्डोट मतलब रियल लाइफ स्टोरीज. यू कैन स्टार्ट इट विद कोट्स या संस्कृत श्लोक, उसको एक्सप्लेन करो. उर्दू शायरी, दोहा, फिलोसॉफी, उसको एक्सप्लेन करो. या एनी रिसेंट इंसिडेंट, जैसे पिछले आर्टिकल में हमने देखा, हिंदू के आर्टिकल में, कि कैसे वी हैड सीन द न्यूज़ अबाउट अ गर्ल हु हैड डाइड ड्यू टू लैक ऑफ सैनिटरी पैड्स एंड सच सैनिटरी फैसिलिटीज. सो ऐसा कुछ एग्जाम्पल आप कोट करके ऐसे स्टार्ट कर सकते हो. एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ, जैसे जो टॉपिक आया था एजुकेशन पे, उस पे उसके इंट्रोडक्टरी पार्ट में फर्स्ट कुछ पैराग्राफ्स में मैंने ये एनेक्डोट या शॉर्ट स्टोरी उसमें डाली थी. इट वॉज अबाउट APJ अब्दुल कलाम सर. कंसिडर द लाइफ स्टोरी ऑफ अ बॉय बॉर्न इन अ पुअर फैमिली ऑफ अ बोट ओनर. ही स्टार्टेड वर्किंग एट एन अर्ली एज टू सप्लीमेंट हिज फैमिलीज इनकम बाई डिस्ट्रीब्यूटिंग न्यूज़ पेपर्स आफ्टर स्कूल. एट स्कूल ही हैड एवरेज ग्रेड्स, बट ही वॉज अ हार्ड वर्किंग स्टूडेंट विद स्पेशल इंटरेस्ट इन मैथमेटिक्स. He faced insurmountable odds but never gave up on his education. With limited resources, he graduated in physics and studied aerospace engineering. He became a scientist who was instrumental in the country's defense and space research. He went on to become the 11th president of India. Yes, I'm talking about Honorable APJ Abdul Kalam sir, the missile man of India. He utilized his education for the progress of the nation. So दिस इज़ अ शॉर्ट स्टोरी. ये मैंने अपने ऐसे में और थोड़ी अच्छी लैंग्वेज में लिखा हुआ था, बट आई हैड कंपाइल्ड दिस इन माई ऐसे सेक्शन, इन द एजुकेशन सेक्शन ऑफ माई ऐसे, सो दैट अगर एजुकेशन पे कोई ऐसे आए तो मैं ये स्टोरी उसमें लिखने वाला हूँ. तो आप भी ऐसे इंपॉर्टेंट एनेक्डोट्स कलेक्ट करके रख सकते हो. फॉर एवरी टॉपिक यू शुड हैव सर्टन कोटेबल एग्जाम्पल्स. देन इंट्रो या कंक्लूजन की जो थीम्स होती हैं वो किस तरीके से हो सकती है? यू कैन टॉक अबाउट द पास्ट, द प्रेजेंट एंड द फ्यूचर किसी भी टॉपिक का. फॉर एग्जाम्पल अगर एग्रीकल्चर पे आता है तो पास्ट कैसा था इंडिया का, प्रेजेंट कैसा था और फ्यूचर किस तरफ जा रहे हैं, वो हो सकता है इंट्रो या कंक्लूजन में. या फिर हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव दे दो, इंडिया सिंस इंडिपेंडेंस वाला पर्सपेक्टिव दे दो, एंशियंट इंडिया, या डेमोग्राफिक डिविडेंड पॉइंट ऑफ व्यू से समझाने की कोशिश करो कोई टॉपिक. फॉर एग्जाम्पल अगर एजुकेशन या स्किलिंग पे अगर आता है तो यू कैन हाईलाइट द इम्पोर्टेंस ऑफ इंडियाज डेमोग्राफिक डिविडेंड. वाई आर गवर्नमेंट इज ट्राइंग हार्ड टू कन्वर्ट दिस डिविडेंड इन टू अ डेमोग्राफिक एडवांटेज. तो ये आप इंट्रो में या कंक्लूजन में उस तरीके से मॉडिफाई करके लिख सकते हो. राइट हैंड साइड में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए हैं, एटलीस्ट इन टॉपिक्स पे आपके इंट्रो एंड कंक्लूजन रेडी होने चाहिए. नाउ लेट मी गिव यू अ फ्यू एग्जाम्पल्स ऑफ इंट्रो एंड कंक्लूजन थीम्स. फॉर एग्जाम्पल इंडिया डाइवर्सिटी एंड इट्स कल्चर, ये एक बहुत कॉमन थीम है, ये आप किसी भी ऐसे में मॉडिफाई करके लिख सकते हो. सो इफ़ यू लुक एट योर 11th या 12th की जो भी NCERT है ज्योग्राफी की, उसमें ये बहुत अच्छी लाइन दी हुई है. एज द ग्रेट उर्दू पोएट फिराक गोरखपुरी राइट्स, सर जमीन है हिंद पर अकवाम आलम के फिराक, काफिले गुजरते गए हिंदुस्तान बनता गया. इन द लैंड ऑफ हिंद द कैरावैंस ऑफ पीपल ऑफ द वर्ल्ड केप्ट कमिंग इन एंड इंडिया केप्ट गेटिंग फॉर्म्ड. तो ये लाइन आप वहाँ लिख सकते हो, इसको अंडरलाइन करके लिखो, उसका मीनिंग नीचे एक्सप्लेन करो एंड देन कंटिन्यू विथ योर एसे. जवाहरलाल नेहरू इन हिज बुक डिस्कवरी ऑफ इंडिया क्लेम्ड दैट इंडिया एज अ ग्रेट सिविलाइजेशन एग्जिस्टेड इन स्पाइट ऑफ ऑल द डिसरप्शंस एंड ऑब्स्टैकल्स ओवर द सेंचुरीज बिकॉज ऑफ इट्स यूनिक एबिलिटी टू ब्लेंड यूनिटी इन डाइवर्सिटी.
When the Italian nation was created in the second half of the 19th century out of a mosaic of principalities and statelets, one Italian nationalist wrote, "We have created Italy. Now all we need to do is to create Italians." It is striking that a few decades later, no Indian nationalist succumbed to the temptation to express a similar thought. The prime exponent of modern Indian nationalism, Jawaharlal Nehru, would never have spoken of creating Indians because he believed that Indianness existed for millennia before. सिमिलरली दूसरे भी एग्जाम्पल्स हैं, आप वीडियो को पॉज करके इसको पढ़ सकते हो. अनदर एग्जाम्पल इज दैट ऑफ विजन ऑफ आवर फोर फादर्स. ये भी एक अच्छा इंट्रो या कंक्लूजन थीम बन सकता है. आप डिफरेंट एसेज में इसको मॉडिफाई करके लिख सकते हो. इवन एज वी सैल्यूट द विजडम एंड फार सेटेडनेस ऑफ द फाउंडिंग फादर्स ऑफ द नेशन फॉर गिविंग द कंट्री द गाइडिंग प्रिंसिपल्स, इट्स आर ड्यूटी टू वॉक ऑन द पाथ ऑफ जस्टिस, फ्रैटर्निटी, इक्वालिटी एंड इंक्लूसिव डेवलपमेंट. We can proudly say that our constitution gave us a flying start and equipped us adequately to meet the challenges of the future. Unfortunately, over the years, we have dissipated every advantage we started with, squandering an invaluable legacy. इस लाइन से आप जो प्रॉब्लम्स हैं उनको स्टार्ट कर सकते हो, वो बता सकते हो. विजन फॉर इंडिया या गुड गवर्नेंस. Yes, we face several problems, but we are capable to overcome them. The onus is on 125 crore people of India to convert this Swaraj into Suraj and to fulfill the dream of Ek Bharat, Shresth Bharat. From Panchayat to Parliament and from village head to the Prime Minister, everybody should understand the responsibilities, not talking only about Niti, that is policies, but also about Niyat, intentions. Then you should also have a few quotable examples for your essay. Har topic ke upar aapke paas quotable examples hone chahiye. Jaise women empowerment mein we can talk about Naurothi Devi, who was a former stone cutter jo aage jaake computer educated politician ban gayi hai. It is a very good example. Aap pause karke padh sakte ho ya main iske bare mein aage bhi aapko bataunga. Hima Das, we all know about Hima Das. She has become a sensation in the previous few days. Born in a poor family in the Nagaon district of Assam, sprinter Hima Das has enjoyed a meteoric rise. She created history in Finland by winning the gold medal, the second by an Indian athlete in the women's 400-meter event at the IAAF World Under 20 Championship. Then examples regarding religious tolerance or communal harmony. तो ये जैसे social aspects हैं, उसके ऊपर कोई ऐसे आता है, तो आप उसमें इसको लिख सकते हो. When Hindus and Sikhs helped repair a mosque in Nathwal village near Ludhiana. Ya fir when Ganesh Chaturthi and Bakra Eid were celebrated in the same pandal in Mumbai. Then another example, jaise ye ek news aayi thi newspaper mein, Pandharpur temple in Maharashtra allows women and men of all castes as priests. So the 900-year-old place of worship is challenging the entrenched tradition of patriarchy and casteism in one stroke. तो दिस बिकम्स अ वेरी गुड एग्जाम्पल. तो ये कहाँ से आया है, जब मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा था उसमें ये न्यूज़ मैंने पढ़ी हेडलाइन, तो उसको मैंने इसमें ले लिया. सेल्फलेस सर्विस. पद्मश्री अवार्ड वॉज गिवन टू अ मुस्लिम बॉय फ्रॉम बंगाल दिस टाइम. वॉट द मैटर वॉज, हिज ओन मदर हैड डाइड एंड वॉट वॉज द रीजन, टाइमली मेडिकल ट्रीटमेंट वॉज नॉट अवेलेबल. ही इज नोन एज एम्बुलेंस दादा. वेस्ट बंगाल, लिव्स इन वेस्ट बंगाल जलपाईगुड़ी रिमोट विलेज. He has received the prestigious Padma Shri Award. He is an unsung hero and his name is Karimul Haq, a poor 52-year-old tea garden worker who uses his own private bike, private vehicle to take people from the remote areas to a hospital 70 kilometers apart. So these were a few quotable examples. Aise har topic pe maine prepare kiye the, one or two examples per topic, and it will help you in writing a very good essay. This was about the intro, conclusion, themes and the quotable examples. Now going on to the body. Body में आपको बहुत सारी चीज़ें लिखनी होती है और इसमें आपको सारे perspectives डालने होते हैं. So how can we go about it? For every essay you should practice brainstorming for at least 15 minutes. Approaches should be the GS approach or stakeholder approach, pros and cons approach, short term, long term approach, IRS approach and PESTEL. So these are a few approaches जो मैंने develop किए थे या कहीं से लिए थे, किसी और टॉपर से या किसी और ब्लॉग से, बट मैं अपने essays को इस तरीके से उनके ऊपर सोचता था. So let me tell you, the GS approach
इसमें जो भी हम जीएस के सिलेबस वाइज पढ़ते हैं उसी के अकॉर्डिंग सोचना है। फॉर एग्जांपल अगर एजुकेशन पे या एग्रीकल्चर पे कोई ऐसे आता है तो जीएस अप्रोच लगाओ एंड सी आपके पास कितने पॉइंट्स निकल आते हैं। फॉर GS1 हिस्टोरिकल एस्पेक्ट ऑफ एग्रीकल्चर, ज्योग्राफिकली कैसे डिफरेंसेस हैं, आर्ट एंड कल्चर, सोशल एस्पेक्ट। GS2 पॉइंट ऑफ व्यू से पॉलिटिकल, कॉन्स्टिट्यूशनल, सोशल जस्टिस, इंटरनेशनल रिलेशन, किसी भी टॉपिक को इन पॉइंट्स पे सोचना है। सो हर पॉइंट के ऊपर आपके पास कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन होता है एंड दस यू विल बी थिंकिंग फ्रॉम ऑल ऑल पर्सपेक्टिव्स। GS3 इकोनॉमिक, एनवायरनमेंट, सिक्योरिटी, डिजास्टर, साइंस एंड टेक पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो। GS4 इथिकल एस्पेक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो। बहुत बार इथिकल एस्पेक्ट मिस हो जाता है बट अगर आप GS अप्रोच लगाओगे तो यू वोंट मिस योर इथिकल एस्पेक्ट्स। देन देयर इज द स्टेक होल्डर अप्रोच। सो यू हैव टू थिंक फ्रॉम वेरियस लेवल्स एट विच इट अफेक्ट्स दैट पर्टिकुलर टॉपिक, द वेरियस पीपल दैट आर गेटिंग अफेक्टेड और आर अफेक्टिंग दैट पर्टिकुलर टॉपिक। फॉर एग्जाम्पल अगर एग्रीकल्चर पे ऐसे आता है तो यू कैन टॉक अबाउट द फार्मर, हिज फैमिली, द मिडल मैन, APMC, मार्केट, कंज्यूमर, स्टेट, नेशनल, इंटरनेशनल लेवल। तो इन लेवल्स पे आप सोच सकते हो, तो इससे आपके पास और एक्स्ट्रा पॉइंट्स आएंगे। देन द प्रोज एंड कॉन्स अप्रोच, प्रॉब्लम एंड इट्स सॉल्यूशन। तो प्रॉब्लम के ऊपर सोचो उस टॉपिक के एंड सॉल्यूशन के ऊपर सोचो, फिर और ज़्यादा पॉइंट्स आएंगे। द शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म अप्रोच, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म अप्रोच जनरली सॉल्यूशन जब आप सोच रहे हो तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हो, शॉर्ट टर्म सॉल्यूशंस, लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस। देन दिस इज़ वन एक्स्ट्रा अप्रोच जिसको मैं IRS अप्रोच बोलता था, इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर दैट इज़ I, रिसर्च एंड रिसोर्सेस, ह्यूमन एंड मटेरियल रिसोर्सेस दैट इज़ R, एंड साइंटिफिक स्पेसिफिक इश्यूज एंड स्कीम्स ये S। सो IRS फॉर एग्जाम्पल अगर एजुकेशन पे अगर आपको ऐसे लिखना है तो इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन की आप बता सकते हो कि GDP के जस्ट 4% तक एजुकेशन में इन्वेस्ट हो रहा है एंड ऑल वॉट एवर। इंफ्रास्ट्रक्चर यू कैन टॉक अबाउट, वी टॉक अबाउट पेडागॉजिकली अनवायबल स्कूल्स, स्मॉल स्कूल्स, इनके बारे में बता सकते हो कि इंफ्रास्ट्रक्चर इनएडिक्वेट है, हॉस्टल्स नहीं है, टॉयलेट्स नहीं है, एक्सेट्रा। रिसर्च इन एजुकेशन जैसे आप रिसर्च फंडिंग कितनी कम है, रोल ऑफ UGC एंड ऑल, वो सब बात कर सकते हो। देन रिसोर्सेस, ह्यूमन रिसोर्सेस लाइक टीचर्स, टीचर एब्सेंटिज्म, मटीरियल रिसोर्सेस लाइक अवेलेबिलिटी ऑफ बुक्स या फिर क्लासरूम्स या प्लेग्राउंड्स, ये सब बात कर सकते हो। द साइंटिफिक अप्रोच जैसे साइंस को कैसे हम इसमें जोड़ रहे हैं, द डिफरेंट स्कीम्स लाइक अटल इनोवेशन मिशन एंड ऑल, दोज कैन बी इंक्लूडेड। स्पेसिफिक इश्यूज रिलेटेड टू एजुकेशन कि एजुकेशन में हायर एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन, ये सब जो स्पेसिफिक इश्यूज है उनके बारे में बात करो। एंड देन द स्कीम्स एंड में आप सॉल्यूशन में स्कीम्स एक बहुत अच्छे तरीके से मेंशन करके उसको एंड कर सकते हो। सो दिस इज़ अनदर अप्रोच। देन द पेस्टल अप्रोच, पेस्टल स्टैंड्स फॉर पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल, टेक्नोलॉजिकल, एनवायरमेंटल एंड लीगल एस्पेक्ट्स। तो कोई भी टॉपिक जब आपके सामने आता है तो 15 मिनट्स आप ये 5-6 अप्रोच लगाओ, ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स निकाल लो, इंट्रो, कंक्लूजन एंड कोटेबल एग्जाम्पल्स निकाल लो, फिर उसकी सीक्वेंस लगाओ एंड देन गो फॉर राइटिंग दी एसे। नाउ कमिंग टू द कंक्लूजन, कंक्लूजन हैज़ टू बी ऑप्टिमिस्टिक, पॉजिटिव, होपफुल। सी यू आर बिकमिंग एन ऑफिसर, यू आर सपोज टू लीड द कंट्री, तो आप में ऑप्टिमिज्म भरा होना चाहिए। एक ग्लूमी या बहुत सैड ऑफिसर किसी को नहीं पसंद है, ऐसा लीडर किसी को नहीं पसंद है, तो आपके ऐसे में भी वो रिफ्लेक्ट करना चाहिए। बट मेक श्योर कि ऑप्टिमिस्टिक रहो बट प्रैग्मेटिक या प्रैक्टिकल भी रहो, राइट? बहुत ही हवाई फंडे नहीं मारने। रेफरेंस टू वॉट एवर एग्जाम्पल्स यू हैव गिवन इन द एसे मे कम इन योर कंक्लूजन अगेन। जैसे आपने किसी का नाम वहाँ लिया था तो उसको यहाँ पे कंक्लूड करते वक्त अगर आप लोगे तो इट विल फॉर्म अ कम्प्लीट लूप। सम अप द एंटायर एसे इन द फाइनल 1 or 2 पैराग्राफ्स कि आप क्या कहना चाह रहे थे, आपका स्टैंड क्या था और ऑप्टिमिस्टिक सॉल्यूशंस क्या है। एड्रेस द क्वेश्चन पोज्ड इन द इंट्रो एंड बॉडी, अगर इंट्रो या बॉडी में आपने कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं उनके आंसर्स आप मांग रहे हो तो उसके सॉल्यूशंस एंड के 1 या 2 पेजेस में आने चाहिए। एंड रिमेंबर योर एसे शुड मेक अ पावरफुल, एसेज कंक्लूजन शुड मेक अ पावरफुल इम्पैक्ट बिकॉज इट इज़ द फाइनल इम्प्रेशन। जैसे फर्स्ट इम्प्रेशन इंपॉर्टेंट है, फाइनल इम्प्रेशन भी इम्पॉर्टेंट है बिकॉज उसके बाद ही टोटल मार्क्स डाले जाएंगे, तो फाइनल इम्प्रेशन अच्छा होना चाहिए। इट शुड बी इमोशनली चार्ज, योर पॉइंट ऑफ व्यू हैज़ टू कम क्लियरली एंड इन स्ट्रेट लैंग्वेज, बहुत सिंपल तरीके से, स्ट्रेट वे में पैशनेटली अपना पॉइंट ऑफ व्यू वहाँ रखना है। सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट ऑन योर एसे मार्क्स इज बिकॉज ऑफ योर
final two paragraphs. Keep it short, keep it simple, keep it clear. Now there are certain things that give you an edge over others. These can be your quotes, जो कि मैं रिकमेंड करता हूँ कि जी एस वाइज आप टॉपिक्स निकालो और हर टॉपिक के ऊपर कोट्स प्रिपेयर रखो. गिव सम कोटेबल एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स फ्रॉम रियल लाइफ और फ्रॉम लीडर्स लीडर्स लाइफ, तो वो आप यहाँ लिख सकते हो. जब आप जी एस फोर इथिक्स पढ़ रहे हो तो आपके पास बहुत सारी इथिक्स से रिलेटेड एग्जाम्पल्स कलेक्ट होंगे, वो यहाँ यूज़ करने हैं. देन देर आर इम्पॉर्टेंट डेटा लाइक इंटरनेशनल कोई ऑर्गेनाइजेशन का कुछ डेटा हो या फिर इकोनॉमिक सर्वे का डेटा हो, दैट यू कैन यूज़ हियर. स्कीम्स, लोकल इंटरनेशनल स्कीम्स या फिर इंटरनेशनल इनिशिएटिव्स, दैट कैन बी मेंशन्ड. रेफरेंसेस टू स्ट्रेंथन योर आर्ग्यूमेंट, द आइडियल रेफरेंसेस कुड बी योर इकोनॉमिक सर्वे जो वैसे भी आप पढ़ते हो, या कोई गवर्नमेंट या इंटरनेशनल रिपोर्ट. देन वेदर यू शुड मेक फ्लो चार्ट्स, डायग्राम्स एंड टेबल्स, येस यू कैन मेक इट. नहीं तो आपका ऐसे बिल्कुल मोनोटोनस और बोरिंग हो जाएगा. तो व्हाट यू कैन डू इज़, जब आप सॉल्यूशन लिख रहे हो तो उसको किसी फ्लो चार्ट के फॉर्म में या टेबल के फॉर्म में भी लिख सकते हो. या अगर कोई इकोनॉमिक एस्पेक्ट पे अगर आपका ऐसे हो तो यू कैन ड्रॉ चार्ट्स या फिर ग्राफ्स जो आपके इकोनॉमिक सर्वे में होते हैं, उसमें से कुछ ग्राफ्स वगैरह आप निकाल सकते हो. यू विल डेफिनेटली अर्न एक्स्ट्रा पॉइंट्स. प्रेजेंटेशन, जैसे मैंने पहले बताया था, प्रेजेंटेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपका ऐसे कैसे बेटर है ये आपका प्रेजेंटेशन डिस्क्राइब कर सकता है, बिकॉज इट विल अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ योर एग्जामिनर. नाउ वी हैव सीन अबाउट द इंट्रोडक्शन, द कंक्लूजन, द वेरियस थीम्स दैट कैन बी यूज्ड इन वेरियस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हमने जी एस वाइज डिवाइड कर लिए थे. वी हैव सीन कोटेबल एग्जाम्पल्स, वी हैव सीन द अप्रोचेस कि किस तरीके से हम किसी भी टॉपिक पे ब्रेनस्टॉर्म कर सकते हैं, द 5-6 अप्रोचेस, एंड देन वी हैव टॉक्ड अबाउट द कंक्लूजन. बट ये सब तो हो गई बातें, अब हम डिस्कस करेंगे कि इसको एक्चुअली प्रैक्टिस कैसे करना है. सो हाउ डू यू प्रैक्टिस योर एसेज? फर्स्ट स्टेप इज प्रिपेयरिंग एसे टॉपिक्स एंड गैदरिंग इन्फॉर्मेशन एंड कंपाइलिंग देम. तो एसे टॉपिक्स तो 5 या 10 साल के क्वेश्चन पेपर्स आप देख लो तो आपको पता चल जाएगा कि कुछ टॉपिक्स फ्रीक्वेंटली रिपीट होते हैं, जो हमने थर्ड स्लाइड में मेंशन कर किए हुए हैं, दोस टॉपिक्स आर फ्रीक्वेंटली रिपीटेड. तो उन टॉपिक्स के ऊपर आप पहले इन्फॉर्मेशन गैदर कर लो, दैट इज़ द फर्स्ट स्टेप. सो व्हाट वी डू इज एवरी वीक, अगर आपके पास एक साल का टाइम है तो एवरी वीक यू कैन गिव वन डे. से फॉर एग्जाम्पल संडे आपने दे दिया है ऐसे प्रिपरेशन के लिए, तो क्या करना है उस संडे? तो 1 to 2 hours each फॉर द इंट्रोडक्शन ऑफ दैट टॉपिक, कंक्लूजन, उसके स्कीम्स, उसके कोट्स निकालने के लिए 1-2 घंटे दे दो. फिर उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर, अगर एग्रीकल्चर है तो उस टॉपिक के ऊपर आप डेटा जमा करने लग जाओ. तो कैसे करोगे आप ये जमा? सो व्हाट यू डू इज यू गूगल सर्च फॉर दैट टॉपिक, फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोट्स, एग्रीकल्चर से रिलेटेड रीसेंट डेटा, एग्रीकल्चर से रिलेटेड करंट इवेंट्स. You can search Indian agriculture, The Hindu, Indian agriculture, Indian Express, Indian agriculture on other websites like Vision IAS, yeah, Insights on India, IAS Baba, agriculture in the Niti blogs. तो इस तरीके से अगर आप Google सर्च करोगे तो यू विल गेट अ लॉट ऑफ आर्टिकल्स, लिंक्स. उसको पहले सेव करो, उसमें से कुछ सिलेक्टेड आज के संडे में पढ़ लो और कुछ अगले हफ्ते में पढ़ना है. सो यू कैन पॉकेट दीज इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स और उसको साइड में रख दो. फिर उस टॉपिक के ऊपर, से फॉर एग्जाम्पल एग्रीकल्चर, उसके ऊपर जो योजना आई हुई होगी पिछले 1-2 साल में, उस योजना को देखो, उसका फर्स्ट पेज पढ़ लो, फोटो लेके अपने एग्रीकल्चर के कंपाइलेशन में उसको डाल दो, एंड देन इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स या इम्पॉर्टेंट बॉक्सेस पढ़ के उसकी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपने पास कंपाइल करके रख लो. सो दिस इज़ हाउ यू प्रिपेयर वन टॉपिक इन अ डे, ठीक है, एंड दैट विल हेल्प यू इन योर एसेज एज वेल एज इन योर जी एस आंसर्स. तो अगर आप ये पूरा साल करते हो तो आपके एटलीस्ट 25-30 टॉपिक्स ऐसे प्रिपेयर होंगे कि जिसके ऊपर आप बहुत अच्छे आंसर्स लिख पाओगे, बहुत अच्छे एसेज लिख पाओगे. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट स्टेप, प्रिपेयरिंग अ पर्टिकुलर टॉपिक एंड कंपाइलिंग इट. द सेकेंड स्टेप इज नाउ राइटिंग इट. तो जब आप लिखने बैठते हो तो कौन से एसेज लिखोगे? तो या तो आप प्रीवियस ईयर में जो एसेज आए हुए हैं उन्हीं को अटेम्प्ट करके देख लो, दैट इज़ अ गुड वे,
और यू कैन ज्वाइन अ पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज, या मार्केट से एसेज उठा के, या ऑनलाइन टॉपर्स के जो एसेज होते हैं वो देखो, टॉपिक देखो, खुद ब्रेनस्टॉर्म करो 15 मिनट्स, वो 5-6 अप्रोचेस लगाओ, उससे देखो कि आपके पास कितना इन्फॉर्मेशन है वो बाहर निकालो, उसमें उसको सीक्वेंस से लगाओ, कोट्स कौन सा यूज़ करोगे, एग्जाम्पल्स कौन से यूज़ करोगे वो ट्राई कर लो, एंड देन यू रीड द टॉपर्स एसेज और कंपेयर करो कि क्या मिस हो रहा है, दैट वे यू कैन इम्प्रूव. सो दैट इज़ वॉट आई हैव मेंशनड ओवर हियर, कि सेकेंड स्टेप वुड बी ब्रेन स्टॉर्मिंग एंड कंपेयरिंग. एंड वन कॉमन क्वेश्चन इज वेन शुड बी स्टार्ट एसे प्रैक्टिस. सो फर्स्ट वीक से ही आपको एसे स्टार्ट करना है, लिखना नहीं, एटलीस्ट पढ़ना. तो यू कैन रीड योजना, गेटिंग इंडिया बैक ऑन ट्रैक, नीति, या टॉपर्स ऐसे जो भी हमने सोर्सेस बताए थे वो पहले पढ़ना स्टार्ट करो. एक दिन डेडिकेट करो उसको, बिकॉज एसे इज़ फॉर इक्वल मार्क्स एंड इट विल गिव यू एटलीस्ट 20-30 मार्क्स मोर कंपेयर टू योर जीएस कोर्स. तो फर्स्ट वीक से स्टार्ट करना है, एक दिन देना है और उसको पढ़ना है. फिर 2-3 महीने बाद, व्हेन यू हैव फिनिश्ड रीडिंग योर लक्ष्मीकांत, योर 11th 12th इकोनॉमिक्स एनसीईआरटी, GS1 पढ़ लिया, GS4 पढ़ लिया, तो ये 2-3 या 4 महीने बाद जब आपके पास इनफ इन्फॉर्मेशन होगी, यू कैन स्टार्ट राइटिंग योर एसेज. गाइज, वेल प्लानिंग योर 1 ईयर, प्लीज़ मेक श्योर दैट यू कीप GS4 इनिशियली, क्योंकि अगर आप इथिक्स एक बार पढ़ लेते हो तो आपके पास इथिकल एस्पेक्ट्स और बहुत ब्यूटीफुल एग्जाम्पल्स प्रिपेयर रहते हैं, तो आप अपने एसेज में या बाकी जीएस आंसर्स में भी इसको यूज़ कर सकते हो. रिमेंबर, इथिक्स कहीं भी आंसर्स में या एसेज में आता है तो इट गिव्स अ वेरी गुड इम्प्रेशन. तो पहले GS4 पढ़ लो. राइटिंग प्रैक्टिस आप कर सकते हो इनसाइट्स ऑन इंडिया के वीकली एसे राइटिंग से. आई गिव यू द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. नाउ लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. लेट मी एक्सप्लेन यू कि हम कैसे एक टॉपिक को कंपाइल कर सकते हैं और उसके ऊपर अच्छा एसे लिख सकते हैं. सपोज दिस संडे या दिस वीक लेट्स प्रैक्टिस द एसे टॉपिक वुमेन, क्योंकि एवरी ऑल्टरनेट ईयर दिस टॉपिक हैज़ बीन कमिंग, चाहे वुमेन हो, एजुकेशन हो, इस पे आता ही है, एग्रीकल्चर एक्सेट्रा. तो इन टॉपिक्स को आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है. सी द प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, 5 to 10 ईयर्स के देख लो, एंड देन फर्स्ट स्टेप इज गैदरिंग इन्फो एंड कंपाइलिंग. तो सपोज आज हमें वुमेन के ऊपर एक टॉपिक प्रिपेयर करना है, ठीक है? तो 1 घंटा हम कोट्स देखेंगे, अलग अलग लोगों ने क्या बोला है वो देखेंगे, उसको एक फोल्डर बनाओ या कोई पेज बनाओ, अगर हार्ड कॉपी चाहिए तो बुक बनाओ, और उस पर वुमेन हेडिंग डाल के स्टार्ट कंपाइलिंग. सो फर्स्ट इज द कोट्स, देन 1 to 2 आवर्स यू हैव टू सर्च फॉर वुमेन अचीवर्स एंड देयर एक्सेप्शनल स्टोरीज, विच मेक्स फॉर अ वेरी गुड इंट्रो और कंक्लूजन. तो वो देख लो, वो सर्च कर लो, उसको सेव करो. देन से 3-4 आवर्स यू कैन रीड करंट अफेयर्स आर्टिकल्स ऑन वुमेन, देयर इश्यूज, द स्कीम्स, सॉल्यूशंस, लोकल एंड ग्लोबल एग्जाम्पल्स, एंड यू कैन सर्च इट ऑन गूगल, द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, मिनिस्ट्री वेबसाइट, मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, उसकी उनकी वेबसाइट पे कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स इनिशिएटिव्स होंगे तो वो ले लो, एंड नीति आयोग. तो ये सारी चीज़ें आप अगर एक बार देख लो 3-4 घंटे डाल के, तो उसमें सब कुछ तो पढ़ना नहीं होगा, बट यू विल गेट वेरी गुड लिंक्स. पहले वो लिंक्स सेव करो, देन इवेंचुअली ओवर अ पीरियड ऑफ 1 or 2 वीक्स यू कैन रीड अबाउट दोज लिंक्स, रीड दोज आर्टिकल्स, उसमें से इंपॉर्टेंट पार्ट लो और अपने कंपाइलेशन में डालो. ओके, नेक्स्ट 3-4 आवर्स यू कैन रीड योजना आर्टिकल्स ऑन वुमेन, वुमेन एम्पावरमेंट पे जैसे एक योजना आई हुई थी तो उसका फर्स्ट पेज पढ़ लो, फोटो ले लो, उसको कंपाइल करो, अंदर के आर्टिकल्स में अगर कुछ इंपॉर्टेंट हो तो उसको भी कंपाइल कर लो. बुकमार्क इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, यूज पॉकेट ऐप, सेव द लिंक्स, कॉपी पेस्ट इन योर वुमेन्स कंपाइलेशन. सो दिस इज द फर्स्ट पार्ट. देन कम्स प्रैक्टिसिंग दी एसे. तो रात में बैठ के प्रैक्टिस करो, तो पूरा का पूरा 1.5 घंटा एक एसे लिखो. अगर उतना टाइम नहीं है तो 15 मिनट्स दे के ब्रेन स्टॉर्म कर लो, बिकॉज ये प्रैक्टिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. सो हाउ डू यू ब्रेन स्टॉर्म? चूज एन एसे ऑन वुमेन, प्रीवियस ईयर का कोई भी एसे ले लो. डिसाइड द कोट्स एंड एनेक्डोट्स दैट यू आर गोइंग टू यूज, डिसाइड द इंट्रो, डिसाइड द कंक्लूजन, डिसाइड द अप्रोचेस फॉर मेन मेन बॉडी. जैसे हमने 5-6 अप्रोचेस देखे थे, तो GS अप्रोच हो, स्टेक होल्डर अप्रोच हो, पॉजिटिव नेगेटिव, प्रोज एंड कॉन्स, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, IRS अप्रोच, पेस्टल अप्रोच, कोई भी अप्रोच या सारे अप्रोच लगा के ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट बाहर निकालो. रिमाइंड योर सेल्फ ऑफ द एसे टॉपिक एंड इट्स नीड्स. जैसे अगर एसे टॉपिक इज अबाउट अ पर्टिकुलर एस्पेक्ट ऑफ वुमेन, जैसे रूरल वुमेन पे अगर एसे आता है, तो आपको आपका एसे उस तरीके से मॉडिफाई करना पड़ेगा. रीअरेंज ऑल द पॉइंट्स आफ्टर ब्रेन स्टॉर्मिंग टू मेंटेन अ गुड फ्लो टू द एसे एज पर द टॉपिक. तो उस
जितने पॉइंट्स आप निकालोगे रफ में, उनको फिर रीअरेंज करो और फिर लिखना स्टार्ट करो। नाउ लेट मी गिव यू अ डेमो ऑफ द सेम थिंग। सपोज हम एक ऐसे टॉपिक प्रिपेयर कर रहे हैं विमेन के ऊपर, तो हम कैसे उसको कंपाइल करेंगे। नाउ लेट्स गो टू आवर एवर नोट। एवर नोट में मैं जनरली कंपाइल करता था बिकॉज इट यूज टू बिकम ईजी, क्योंकि आप डायरेक्टली लिंक्स कॉपी पेस्ट कर सकते हो या ऑनलाइन जो भी पढ़ रहे हो उसको पेस्ट कर सकते हो। यू कैन ऑल्सो पेस्ट फोटोग्राफ्स एंड अदर पॉइंट्स फ्रॉम द इंटरनेट। सो लेट्स ओपन आर एवर नोट। सी दिस इज़ आर वुमेन्स कंपाइलेशन। तो उसमें स्टार्टिंग में हमने इंट्रो या कंक्लूजन के लिए कोट्स गैदर किए हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम डाला है। सो देर वेरी ब्यूटिफुल कोट्स बाय स्वामी विवेकानंदा एंड डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर। तो इसमें से कोई कोट आप इंट्रो में ले सकते हो, कोई कोट आप कंक्लूजन में ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ये कोट बहुत अच्छा है, ऑल नेशंस हैव अटेन्ड ग्रेटनेस बाय पेइंग प्रॉपर रिस्पेक्ट टू वुमेन। दैट कंट्री एंड दैट नेशन विच डज नॉट रिस्पेक्ट वुमेन हैव नेवर बिकम ग्रेट नॉर विल एवर बी इन द फ्यूचर। देन अ फ्यू एग्जाम्पल्स दैट कैन बी यूज इन द इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ्स, जैसे मोहम्मद यूनिस जिनको 2006 में नोबल पीस प्राइज़ मिला था, उन्होंने एक बुक भी लिखी थी, बैंकर टू द पुअर माइक्रो लेंडिंग एंड द बैटल अगेंस्ट वर्ल्ड पॉवर्टी। अगर आपको इनके बारे में पता नहीं हो है तो आप एक बार पढ़ लो। उनकी बुक में कुछ बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं, वो मैंने कॉपी पेस्ट किए थे। मैंने वो बुक नहीं पढ़ी है बट ये एक आर्टिकल में आया था, न्यूज़पेपर आर्टिकल में, वहाँ से मैंने इसको लिया है। व्हेन अ डेस्टिट्यूट मदर स्टार्ट्स अर्निंग एन इनकम, हर ड्रीम्स ऑफ सक्सेस इनवेरिएबली सेंटर अराउंड हर चिल्ड्रन। अ वुमन्स सेकेंड प्रायोरिटी इज द हाउस होल्ड। अ मैन हैज़ एन एंटायरली डिफरेंट सेट ऑफ प्रायोरिटीज। दस मनी एंटरिंग अ हाउस होल्ड थ्रू अ वुमन ब्रिंग्स मोर बेनिफिट्स टू द फैमिली एज अ होल। Women experience hunger and poverty in much more intense ways than men. If one of the family members have to starve, it is an unwritten law that it has to be the mother. Woman के बारे में ये और लिखते हैं कि she has never been allowed out of her house to earn money, even when she wanted to. So when she is given even the smallest opportunity, she struggles extra hard to get out of poverty to build up her financial security. सो जब भी आप जीएस के बारे में पढ़ रहे हो या जब भी आप एक दिन डेडिकेट कर रहे हो इस टॉपिक के ऊपर, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगते हैं उनको यहाँ कंपाइल कर लो। देन द नेक्स्ट थिंग इज़ योजना। जैसे ये योजना आई थी वुमेन एम्पावरमेंट पे, तो उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने उसी में लिख लिए और उसका फोटोग्राफ ले लिया। जैसे मुझे ये कोट अच्छा लगा था वो मैंने यहाँ लिखा हुआ है, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवताः, यत्र एतास्तु न पूज्यन्ते सर्वास्तत्रा फलाः क्रियाः। ये लिखो और इसके नीचे उसको एक्सप्लेन करो। वेयर वुमेन आर रिस्पेक्टेड द डिवाइन आर हैप्पी, वेयर दे आर नॉट ऑल एक्शंस आर फ्रूटलेस। फिर इस योजना में कुछ बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं, कुछ नाम भी दिए हुए हैं एग्जाम्पल्स लाइक अरुंधति भट्टाचार्य, इंदिरा नूई, किरण मजूमदार शॉ, चंदा कोचर एक्सेट्रा। तो ये आप इसमें से लिख सकते हो। देन दिस लाइन फ्रॉम दिस आर्टिकल वॉज वेरी इंप्रेसिव, थिंक बियॉन्ड वुमन डेवलपमेंट एंड मूव टूवर्ड्स वुमन लेड डेवलपमेंट। तो हमने देखा कि कैसे हम इंट्रो कंक्लूजन के लिए कोट्स एंड वी कैन हैव सर्टन इम्पोर्टेंट मेन या लीडर्स और उनके बुक्स में से कुछ आर्टिकल्स, फिर योजना उसका भी कंपाइलेशन कर लिया। देन देर आर इनिशियल आर्ग्यूमेंट्स जो आप इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ जो पहले एक दो पेजेस हैं उसमें लिख के एक अच्छा इंट्रोडक्शन दे सकते हो। वुमेन के बारे में यू कैन राइट कि इंडिया हैज़ सीन वुमेन प्राइम मिनिस्टर बट देन पॉलिटिकल एम्पावरमेंट हैज़ नॉट बीन देयर। जैसे हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर, हमारी स्पीकर भी वुमेन है, वी हैव इन्फ्लुएंशियल वुमेन बट इट हैज़ नॉट लेड टू पॉलिटिकल एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन। ऑल्सो वर्किंग वुमेन आर बर्डन विद ड्यूअल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ वर्क एंड होम, डज इट एम्पावर देम और एनस्लेव देम फर्दर। ये क्वेश्चन आप पूछो एग्जामिनर से या पब्लिक से तो बहुत अच्छा इम्पैक्ट रहेगा। देन यू कैन टॉक अबाउट द पंचायत पति सिस्टम कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, आप रिजर्वेशन ला रहे हो, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में रिजर्वेशन है बट देन ये पंचायत पति सिस्टम जो है उसकी वजह से रियल एम्पावरमेंट नहीं हो पा रहा है। देन यू कैन टॉक अबाउट दिस आयरनी इन आर सोसाइटी, द कैपिटलिस्ट एंड मटीरियलिस्टिक सोसाइटी ऑफ टुडे निगलेक्ट्स द फीमेल्स एंड येट वर्शिप्स अ फीमेल गॉडेस लक्ष्मी फॉर सक्सेस। इट निगलेक्ट्स वुमेन एम्पावरमेंट एंड येट वर्शिप्स गॉडेस दुर्गा फॉर पावर। तो ये एक आयरनी आप वहाँ मेंशन कर सकते हो। देन यू कैन टॉक अबाउट निर्भया इशू एंड यू कैन से दैट पीपल हु आर नॉट अफेक्टेड
should also come and support those who are being affected. Justice will not be served until those who are unaffected are as outraged as those who are. This is a beautiful quote by Benjamin Franklin. ये लिख के आप निर्भया इशू के बारे में लिख सकते हो. सो दीज आर अ फ्यू इनिशियल आर्ग्यूमेंट्स. ऐसा आप हर टॉपिक के ऊपर कुछ आर्ग्यूमेंट्स बना सकते हो, कुछ आयरनीज प्रेजेंट कर सकते हो. देन देर कैन बी अ फ्यू की वर्ड्स जो आपके जीएस में जब आप पढ़ रहे हो तो उस टाइम पे आपके सामने आ सकती है, वो आप अपने एसेज में डाल सकते हो. लाइक राइट्स बेस्ड अप्रोच टू जेंडर इक्वालिटी, क्रिटिकल मास ऑफ वुमेन इन डिसीजन मेकिंग पोजिशंस, जेंडर मेन स्ट्रीमिंग, जेंडर पे गैप, जेंडर बजटिंग, जेंडर एनालिसिस एक्सेट्रा. फिर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन्स जो है वुमेन के लिए, लॉज जो है वुमेन के लिए, वो बता सकते हो. वो लिखना है, एटलीस्ट उसको कंपाइल करके रखो, और अगर ऐसे में उसको यूज़ कर सकते हो तो यू कैन यूज़ इट. नाउ दैट वी हैव कंपाइल्ड इट, वी कैन गो ऑन टू आवर ब्रेनस्टॉर्मिंग. वी हैव सीन द 5-6 अप्रोचेस, तो लेट्स सी हम उसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे. तो ये एक रफ आइडिया है, दिस इज़ नॉट एग्जॉस्टिव. मैंने फटाफट सोच के कुछ पॉइंट्स लिख के आपको बस दिखाने की कोशिश की है. सो द जीएस अप्रोच, GS1 में क्या आता है? GS1 में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, कल्चर एक्सेट्रा. तो हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आप वैदिक पीरियड के बारे में बता सकते हो, लाइक हाउ वुमेन वर फर्स्ट रिस्पेक्टेड, फिर ऋग्वैदिक पीरियड के बाद द कंडीशन स्टार्टेड डिटीरियोरेटिंग, वुमेन वर ट्रीटेड एज स्लेव्स, देन आर वुमेन इन द फ्रीडम स्ट्रगल, अ फ्यू वुमेन लीडर्स, इंडियन सोशल रिफॉर्म मूवमेंट, और उसमें कैसे वुमेन की इमेंसिपेशन के लिए सती एबॉलिशन एंड ऑल उसके ऊपर काम हुआ था. यू कैन टॉक अबाउट राजा राम मोहन रॉय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर एंड अदर वुमेन, यू कैन टॉक अबाउट सावित्री फुले एक्सेट्रा. एंड हिस्टोरिकल एस्पेक्ट में ये सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हो. देन ज्योग्राफी, यू कैन टॉक अबाउट द डिस्पैरिटी, अ फ्यू स्टेट्स हैव बेटर कंडीशन फॉर वुमेन, फॉर एग्जाम्पल केरला, मेघालय, मुंबई एक्सेट्रा, एंड कंपेयर इट, कॉन्ट्रास्ट इट विद अदर स्टेट्स जहाँ कंडीशन उतनी अच्छी है नहीं अभी, जिनमें आगे बेटर कंडीशन हो सकती है, हो जाएगी. कल्चर, द माइंड सेट, द पेट्रियार्की ऑफ आवर पीपल, उसके बारे में लिख सकते हो. देन GS2 में पॉलिटी एंड गवर्नेंस, तो उसमें क्या लिखेंगे? पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन इज लो, रिजर्वेशन इन पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, वो पंचायत पति वाला. देन जेंडर सेंसिटिव लॉज लाइक मैटर्निटी बेनिफिट एक्ट आर नेसेसरी, वुमेन सेफ्टी लॉज, उषा मेहरा कमीशन. अगर आपको पता है तो ठीक है, आपके पढ़ने में कोई कमिटीज, कमीशंस, रिपोर्ट्स आती है तो वो मेंशन कर लो, एटलीस्ट ब्रेनस्टॉर्म करते हो तो उसको लिख लो. वर्क प्लेस सेफ्टी लाइक विशाखा गाइडलाइंस मेंशन कर सकते हैं. देन ट्रिपल तलाक, इनहेरिटेंस इश्यूज, टेंपल एंट्री, जैसे दोनों मेंशन किया हुआ है, ट्रिपल तलाक मुस्लिम्स और टेंपल एंट्री हिंदूज के लिए, तो इट काइंड ऑफ बैलेंसेस ताकि ऐसा ना लगे कि आप बायस्ड हो. देन GS2 में इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचो कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस क्या कर रही हैं, या किस कंट्री में कंडीशन अच्छी है उसको कॉन्ट्रास्ट करो. फॉर एग्जाम्पल वेस्टर्न कंट्रीज़ में द कंडीशन इज़ बेटर एज कम्पेयर टू द अरब कंट्रीज़ या अफ्रीकन कंट्रीज़ या फिर वॉर टॉर्न कंट्रीज़ लाइक सीरिया, इराक, अफगानिस्तान. दैट यू कैन कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट. या यू कैन टॉक अबाउट इन्फ्लुएंशियल पीपल, इन्फ्लुएंशियल वुमेन लाइक मलाला यूसुफजई एक्सेट्रा. यू कैन टॉक अबाउट हेल्थ एंड एजुकेशन जो GS2 का पार्ट आता है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप सोचो और पॉइंट्स अपने निकालो यहाँ पे. यू कैन टॉक अबाउट एजुकेशन लाइक माइंड सेट है, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है, ड्रॉप आउट्स है, द रीज़न फॉर ड्रॉप आउट्स, अनअवेलेबिलिटी ऑफ टॉयलेट्स, ट्रांसपोर्ट सिस्टम, सेफ्टी, जिसकी वजह से आर सिस्टर्स हु आर अंडरगोइंग प्यूबर्टी या वो पीरियड उनके लिए बहुत टफ जाता है तो वो उसको फेस नहीं कर पाते, या सेफ्टी इशूज़ की वजह से पेरेंट्स उनको दूर वाली स्कूल में भेज नहीं पाते. सो दिस यू कैन टॉक अबाउट एजुकेशन. बट साथ ही साथ जब एजुकेशन के बारे में सोच रहे हो तो कुछ पॉजिटिव्स भी लिख दो वहाँ पे, मेंशन करो अपने ब्रेनस्टॉर्मिंग में, रफ में. टॉक अबाउट वुमेन अचीवर्स, ओके. देन GS3 में इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉब्लम्स लाइक फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन इज जस्ट 27%, देर इज़ अ लॉट ऑफ डिपेंडेंस येट. और पॉजिटिव्स कुछ हैं जैसे मुद्रा योजना है, ट्रेड्स है, देन जेंडर सेंसिटिव अर्बन प्लानिंग आजकल आ रही है, जेंडर बजटिंग आ रही है, दैट कैन बी अ पार्ट ऑफ इकोनॉमी. फिर सेफ्टी में क्या लिख सकते हैं? सेफ्टी में वी कैन राइट अबाउट सेफ्टी ऑडिट्स, महिला पुलिस वॉलंटियर्स, पिंक इनिशिएटिव्स, पेट्रोलिंग, CCTV. आप कुछ एग्जांपल्स डाल सकते हो लाइक बेंगलुरु मास मोलेस्टेशन. सेफ्टी ऑडिट्स में जैसे पापुआ न्यू गिनी का एग्जांपल दे सकते हो आप. एंड कमिंग ऑन टू द GS4 एस्पेक्ट, एथिकल एस्पेक्ट, सो यू कैन गिव दिस कोट बाय स्वामी विवेकानंदा, लेस रेटोरिक मोर एक्शन इज वॉट्स नीडेड,
देन यू कैन एड्रेस द माइंड सेट इशू. ओके, तो ऐसे हमने जीएस वाइज सोचा, तो इतने सारे पॉइंट्स ऑलरेडी हमारे दिमाग में थे, वो हमने फटाफट रफ में लिख लिए. तो आपकी जो आंसर शीट है उसके लास्ट पेज पे थोड़ा रफ एरिया रहता है, वहाँ पे आप ब्रेन स्टॉर्मिंग करके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकाल सकते हो. देन इफ वी टॉक अबाउट द सॉल्यूशंस, तो उसको हम शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन, लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन, स्कीम्स एंड अचीवमेंट्स में डिवाइड कर सकते हैं. शॉर्ट टर्म सॉल्यूशंस लाइक सेफ्टी इश्यूज कैन बी सॉल्व, जैसे आप प्रॉपर लाइट्स लगा दो या फिर जो लॉज है ऑलरेडी वो इम्प्लीमेंट करो, सीसीटीवीज लगाओ, स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करो. देन लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन में इट कैन इंक्लूड माइंड सेट, एजुकेशनल पॉलिसी, हेल्थ पॉलिसी, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट, लाइक फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन के लिए यू कैन इम्प्रूव इंडस्ट्रीज़ लाइक अपैरल एंड फुटवेयर इंडस्ट्रीज, जो बांग्लादेश में हुआ है वो एग्जाम्पल दे सकते हैं. देन सर्टन सर्टन स्कीम्स लाइक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर इन द नेम ऑफ वुमेन, लाइक द एलपीजी स्कीम, एसएचजी एंड एमएसएमईज, इंक्रीजिंग वुमेन्स पार्टिसिपेशन इन सच सेल्फ हेल्प ग्रुप्स एंड इन ऑन्टरप्रनोरशिप, ये सब लिख सकते हैं. एंड वी कैन मैंशन द स्कीम्स एंड अचीवमेंट्स, वो हम आगे देखेंगे. सो दिस वॉज द जीएस अप्रोच. ओके, देन यू कैन टॉक अबाउट द स्टेक होल्डर अप्रोच. स्टेक होल्डर मतलब फ्रॉम वूम टू टूम, जैसे फीटस हो गई एक स्टेज, इन्फेंसी, एडोलसन्स, एडल्टहुड, एल्डरली, तो ये 5 स्टेजेस है एक फीमेल की लाइफ में. तो इन 5 स्टेजेस को आप डिवाइड कर सकते हो उसके प्रॉब्लम्स में एंड उस स्टेज के सॉल्यूशंस में. तो इस तरीके से आप अगर सोचोगे तो और पॉइंट्स निकल आएंगे. देन द अदर स्टेक होल्डर्स कैन बी द पॉलिटिशियंस, द पुलिस, द प्लानर्स, जैसे अर्बन प्लानिंग जब हम कर रहे हैं तो इज़ इट सेफ फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ वुमेन. देन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जैसे हमारे पास सेपरेट बोगीज होते हैं मुंबई लोकल में या दिल्ली मेट्रो में, तो उसके बारे में मेंशन कर सकते हो. मीडिया, एजुकेशन, सोसाइटी, सो दीज आर द स्टेक होल्डर्स. तो और स्टेक होल्डर्स के बारे में सोचो और पॉइंट्स लिखते जाओ. वी आर जस्ट ब्रेन स्टॉर्मिंग. सी, हम 5-10 मिनट में इतने सारे पॉइंट्स निकाल पा रहे हैं. तो दैट इज़ हाउ यू शुड डू अबाउट एवरी टॉपिक. देन द प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशंस अप्रोच जो हमने पहले देखा वैसे कर सकते हैं. प्रॉब्लम्स में दिस इज अ लिटिल मेमोनिक दैट आई हैव मेड, SHEEP. तो सेफ्टी, हेल्थ, एजुकेशन, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल, तो इन पॉइंट्स पे हम देखते हैं प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशंस. यू कैन कोट सर्टेन रिपोर्ट्स लाइक दिस वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2017, इन विच इंडिया रैंक्स 108 आउट ऑफ 144. तो पढ़ते पढ़ते मेरे सामने अगर करंट अफेयर्स में ये रिपोर्ट आती है, इट इज़ रिलेटेड टू वुमेन, तो उसको उठा के मैंने कंपाइलेशन में डाल दिया. सो वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रॉब्लम्स. द फर्स्ट शीप में से एस है सेफ्टी. तो सेफ्टी में यू कैन मेंशन सर्टेन पॉइंट्स लाइक इंडिया वाज रैंक द मोस्ट डेंजरस प्लेस फॉर वुमेन बाय दिस फाउंडेशन, एंड दैट वाज बिकॉज ऑफ इट्स हाई इंसिडेंसेस ऑफ सेक्सुअल वायलेंस, लैक ऑफ एक्सेस टू जस्टिस इन रेप केसेस, चाइल्ड मैरिज, फीमेल फीटिसाइड, ह्यूमन ट्रैफिकिंग. इंडिया इवन आउट रैंक वॉर टॉर्न कंट्रीज लाइक सीरिया एंड अफगानिस्तान. तो आप ऐसे कुछ रिपोर्ट्स या करंट अफेयर्स में अगर कुछ आता है तो उसको मेंशन कर सकते हो. देन एस स्टैंड्स फॉर सेफ्टी, एच स्टैंड्स फॉर हेल्थ. हेल्थ में यू कैन टॉक अबाउट द हाई MMR, एनीमिया इन रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप विच क्रॉसेस 50%, विच इज़ वेरी सैड. देन इस आर्टिकल के बारे में हमने पहले बात की थी कि कैसे GST लगाया गया है पर्सनल हाइजीन प्रोडक्ट्स पे, सैनिटेशन प्रोडक्ट्स पे, और उसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं. तो ऐसे जो न्यूज़पेपर आर्टिकल्स हैं विमेन के ऊपर, वो भी आप इसमें इंक्लूड कर लो, फोटो ले लो, यहाँ पे कंपाइल कर लो. देन सेफ्टी हो गई, हेल्थ हो गई, देन एजुकेशन. एजुकेशन में यू कैन टॉक अबाउट द गैप इन द एजुकेशन बिटवीन मेल एंड फीमेल. दीज आर अ फ्यू पॉइंट्स, ऐसे और बहुत पॉइंट्स निकल आ सकते हैं. आई एम जस्ट गिविंग यू एन एग्जाम्पल. इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से प्रॉब्लम्स बता सकते हो आप कि देर इज़ वेरी लो फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन इन इंडिया, 27%. वी कैन कंपेयर इट विथ चाइना, 64%, रशिया 57%, एंड इवन कंट्रीज लाइक बांग्लादेश एंड म्यांमार, जहाँ पे फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा है. देन दिस पॉइंट, अ 10% इंक्रीज इन फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट कैन बूस्ट GDP बाय 0.3%. इंडिया में फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन इज गुड इन 2 सेक्टर्स लाइक फाइनेंस एंड एविएशन. देन पॉलिटिकल, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन एंड एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन. वी कैन टॉक अबाउट 12% रिप्रेजेंटेशन इन लोकसभा. इस नंबर को कभी क्रॉस ही नहीं कर पाए हम. एंड इंडिया स्टैंड्स 148 इन द नंबर ऑफ वर्ल्ड पार्लियामेंटेरियंस. रुवांडा जैसी कंट्री, नेपाल जैसी कंट्री भी हमसे आगे है.
So, although women hold important positions like Sumitra Mahajan, the Speaker, Nirmala Sitharaman Madam, the Defense Minister, and Sushma Swaraj Ma'am, the External Affairs Minister, and all other people, all other women holding such important positions, despite that, Indian women are not being represented adequately in the political scenario. So, these were the problems. Then, when we talk about solution, again, SHEEP, वैसे कर सकते हो आप, सेफ्टी, हेल्थ, एजुकेशन, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल. तो हेल्थ में यू कैन टॉक अबाउट ऑल दी स्कीम्स दैट आर बीइंग इम्प्लीमेंटेड. अब जब आप ये स्कीम्स मेंशन करोगे, तो दिस इज नॉट ए जीएस आंसर, दिस इज एन एसे. तो आपको ऐसे लग सकता है कि स्कीम्स बस लिखते जाना वुड मेक इट वेरी मोनोटोनस, बहुत बोरिंग सा हो जाएगा इतनी स्कीम्स मेंशन करना. सो व्हाट यू कैन डू इज एक इनोवेटिव अप्रोच ले आओ. आपके पास पांच स्टेजेस है लाइफ साइकिल की, तो पांच स्टेजेस एक पेज के ऊपर ऊपर से नीचे लिखो सेंटर में, लाइक फीटस, इन्फेंसी, एडल्टहुड, एल्डरली वगैरह, एडोलसेंस, एडल्टहुड, एल्डरली, ये पांच स्टेजेस. फिर एक तरफ उनके प्रॉब्लम्स लिखो ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, एंड ऑन द राइट हैंड साइड आप लिखो कि उनके सॉल्यूशंस क्या है. सॉल्यूशंस में मेंशन द स्कीम्स. जैसे अगर एक छोटी बच्ची के बारे में बोल रहे हो, तो ऑन द प्रॉब्लम साइड यू कैन राइट अबाउट द फीटी साइड, इन्फेंटी साइड, एंड ऑन द सॉल्यूशन साइड यू कैन टॉक अबाउट बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ योजना. ओके, सो दिस कैन बी एन इनोवेटिव अप्रोच जो आपके ऐसे को थोड़ा सा डिफरेंट बनाएगा. उसमें एक फ्लो चार्ट भी आ जाएगा या डायग्राम भी आ जाएगी, एंड आप इतनी सारी स्कीम्स बिना मोनोटोनस हुए एक्सप्लेन कर सकते हो. सो दिस इज़ अ गुड वे. सो यू कैन टॉक अबाउट हेल्थ, यू कैन टॉक अबाउट द सेफ्टी इश्यूज़. जहाँ आपको लगे कि याद नहीं रहने वाला, मेमोनिक बनाओ और छोड़ दो, वो बाद में आपके काम आएगा. जैसे सेफ्टी में मैंने मुश्किल पिक्स ऐसा कुछ मेमोनिक बनाया बना रखा है ऑलरेडी. MUSHs, MPV, महिला पुलिस वॉलंटियर, उज्ज्वला स्कीम, सखी, हिम्मत ऐप, PICS स्टैंड फॉर पिंक इनिशिएटिव, CCTV, स्वच्छ भारत, एक्सेट्रा, टॉयलेट कंस्ट्रक्शन फॉर वुमेन. सो ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर सकते हो. देन एम्पावरमेंट में इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल. सो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से जो जो स्टार्ट हुआ है, नेशनल मिशन फॉर एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन, मुद्रा योजना, महिला ई हार्ट, स्टैंड अप, कुडुम श्री, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, नई रोशनी, नई मंजिल, ट्रेड्स, तेजस्विनी, एक्सेट्रा, ये इकोनॉमिक. एंड पॉलिटिकल में रिजर्वेशन इन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, द प्रपोज रिजर्वेशन इन द पार्लियामेंट, देन वुमेन स्पीकर्स, वुमेन लीडर्स, मिनिस्टर्स, एक्सेट्रा, ये सब मेंशन किया जा सकता है. देन कंपाइलेशन में अचीवमेंट्स भी डालने हैं. अभी अचीवमेंट्स में वी कैन टॉक अबाउट वुमेन हु आर ब्रेकिंग द ग्लास बैरियर्स. जैसे ये बीबीसी न्यूज़ पे एक आर्टिकल आया था अच्छा, रिगार्डिंग वुमेन साइंटिस्ट हु टुक इंडिया इन टू स्पेस इन द मंगलयान मिशन. तो अगर आप एक दिन वुमेन के ऊपर दे रहे हो और वुमेन से रिलेटेड करंट अफेयर्स देख रहे हो, तो यू कैन कम अक्रॉस सच आर्टिकल्स इन डिफरेंट सोर्सेज. जैसे फर्स्ट पोस्ट पे आ सकता है, या बीबीसी न्यूज़ पे आ सकता है, या हिंदुस्तान टाइम्स में आ सकता है, जो कि हम अगर सिर्फ हिंदू पढ़ेंगे तो मिस हो जाएगा. तो जस्ट गूगल सर्च ऑन दैट टॉपिक ऑन दैट पर्टिकुलर डे, और आपके पास जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं उसको कंपाइल करते जाओ. सो दीज आर द वुमेन. टॉकिंग अबाउट रितु करिढाल, अनुराधा टीके एंड नंदिनी हरिनाथ, इंडिया स्पेस वुमेन. सो दीज कैन बी रिटन इन दी अचीवमेंट्स. देन दिस न्यूज़, द हिंदू में ये एक न्यूज़ आई थी, फर्स्ट बैच ऑफ थ्री फीमेल फाइटर पायलट्स कमीशन, अवनी चतुर्वेदी, भावना कांत एंड मोहना सिंह. तो आप उस न्यूज़ का एक फोटोग्राफ यहाँ डाल दो ताकि वो विजुअल मेमोरी रहे, आपको याद रहे. दीज आर द वुमेन अचीवर्स. देन टॉकिंग अबाउट ओलंपिक्स, ओलंपिक्स में ऐसा बोलते हैं कि लास्ट ओलंपिक्स में लड़कियों ने ही हमारे देश की इज्जत बचाई थी, तो यू हैव टू मेंशन इट. टॉक अबाउट कर्णम मल्लेश्वरी, इंडिया आयरन लेडी, साइना नेहवाल, मेरी कॉम, साक्षी मलिक, पीवी सिंधु. सो दीज आर आर वुमेन अचीवर्स. तो उसका भी कंपाइलेशन कर लिया. देन वील गो टू द कोटेबल एग्जाम्पल्स. कोटेबल एग्जाम्पल्स लोकल लेवल, नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल से. तो ये एग्जाम्पल्स आपको स्पीचेस से मिलेंगे, द बेटर इंडिया डॉट कॉम से मिलेंगे, इंटरनेट से मिलेंगे, करंट अफेयर्स में मिलेंगे. जस्ट कीप एडिंग इट टू दिस कंपाइलेशन. द एग्जाम्पल्स कुड बी हिस्टोरिकल, लाइक जीजा माता, द मदर ऑफ छत्रपति शिवाजी महाराज, जिन्होंने उनको इंडिपेंडेंट होना सिखाया. शी टॉट हर टू फाइट अगेंस्ट इनजस्टिस एंड टू कार्व आउट आर इंडिजिनस इंडियन एम्पायर, द मराठा एम्पायर, अगेंस्ट द मुगल्स एंड द ब्रिटिश. तो
This can be an example. Ya Savitri Bai Phule, who worked all her life for women's education. Ya freedom struggle mein Rani Lakshmi Bai, Sarojini Naidu, Rani Gaidinlu, ya Annie Besant, etc. From Helen Keller to Mother Teresa to Malala Yousafzai. Be it Indian, be it international, doesn't matter. Brainstorm kar rahe ho ya compile kar rahe ho, to sab kuch include kar lo. You never know ki kaun sa example kab yaad aa jaye, kab kaam aa jaye. वुमेन एम्पावरमेंट में ये एक आर्टिकल आया था जिसमें कुछ नाम मेंशन किए थे, वो भी इंक्लूड किया है मैंने. लाइक मिसेस मुमताज़ काजी, द फर्स्ट डीजल ट्रेन ड्राइवर ऑफ एशिया. वेरी गुड एग्जांपल, सिंपल एग्जांपल है बट बहुत इफेक्टिव है. मिसेस नानम्मल, हु इज़ अ योगा टीचर, इंडियाज़ ओल्डेस्ट पद्मश्री एट 97. जो पद्मश्री अवार्डीज हैं उनके बारे में भी पढ़ लो, आपको बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स मिलेंगे. अरुणिमा सिन्हा, फर्स्ट फीमेल एम्प्यूटी टू क्लाइंब माउंट एवरेस्ट, ये भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है. देन यू कैन टॉक अबाउट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स एंड एनजीओस. नवरोती देवी, जिनके बारे में हमने पहले देखा था, दैट शी बिलोंग टू अ पुअर दलित फैमिली फ्रॉम राजस्थान. शी वॉज अ स्टोन कटर बट देन शी रेज्ड हर वॉइस अगेंस्ट द इनजस्टिस एंड मोबिलाइज्ड द लेबरर्स. शी गॉट इलेक्टेड एज द सरपंच, देन शी टुक द बैटल अगेंस्ट अल्कोहल माफिया, against the land mafia. Then she did a lot to improve the condition of her village, of her panchayat, made it economically independent. China, Germany, US bhi ja ke aa chuki hai, unka example diya jata hai wahan pe. And she joined adult literacy classes and learned to work on computers. Itna sab likhne ki zarurat nahi hai, agar aapke paas thode bahut se bhi point ho to you can include it in your essays. एंड येस यू कैन ऑल्सो राइट इट इन योर जी एस आंसर्स, वो भी बहुत अच्छा लगेगा आपको, एक्स्ट्रा हाफ या वन मार्क उससे मिल सकता है. देन वी कैन टॉक अबाउट कल्पना सरोज. कल्पना सरोज मैम डिस्क्राइब्ड एज द ओरिजिनल स्लम डॉग मिलियनेयर. शी वॉज बॉर्न इन पॉवर्टी, शी बिलोंग टू अकोला डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र. शी फेस्ड इम्पॉसिबल ऑड्स टू बिकम वन ऑफ द मोस्ट सॉट आफ्टर एंटरप्रेन्योर्स इन द कंट्री. उनको उनके फैमिली मेम्बर्स या जो भी थे उनके अंकल, वो जहर की पुड़िया बुलाते थे, बिकॉज उनकी उनका पेट्रियार्कल माइंड सेट ये बोलता था कि अ गर्ल चाइल्ड इज़ ओनली अ बर्डन ऑन हर पेरेंट्स. सो शी डिफाइड ऑल सच मिसकनसेप्ट्स. अ दलित वुमन फ्रॉम रोपरखेड़ा विलेज बिकेम अ चाइल्ड ब्राइड, वॉज ट्रीटेड एज अ हाउस मेड. शी वॉज ब्रॉट होम बाय हर फादर एंड शी फेस दैट सोशल स्टिग्मा. शी वॉज नॉट वेरी वेल एजुकेटेड बट देन शी वेंट टू मुंबई एंड ओपन्ड हर ओन बुटीक. ये कैसे कर पाई वो? शी टुक हेल्प ऑफ अ लोन, अ 50,000 लोन from a government scheme for Dalits. So this can also be an example to highlight the importance of government schemes and their implementation. Jaise Mudra scheme, very good scheme, to uska use karke kaise women independent ho sakti hain. She started an NGO called as Kalpana Saroj Foundation and she was awarded Padma Shri in 2013 for trade and industry. Such a beautiful example, guys. Then you can talk about the Lijjat Papad. Ye examples maine Mann Ki Baat se liye the. लिज्जत पापड़ इनिशिएटिव ऑफ श्री महिला गृह उद्योग, तो उन्होंने जब स्टार्ट किया था दे वर जस्ट 7 विलेज लेडीज एंड दे हैड बोरोड अ सम ऑफ 80 रुपीज. टुडे द होल इंस्टीट्यूट सपोर्ट्स 40,000 सिस्टर्स अक्रॉस इंडिया. तो इतने लोगों को एम्प्लॉयमेंट देता है ये इंस्टीट्यूट आज. एंड देन वी नो अबाउट अमूल, द कोऑपरेटिव मूवमेंट, जिसकी वजह से बहुत सी विमेन को आज सपोर्ट मिलता है. थ्री टीयर्ड स्ट्रक्चर विद डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज एट द विलेज लेवल, फेडरेटेड अंडर मिल्क यूनियन एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल एंड अ फेडरेशन ऑफ मेंबर यूनियंस एट द स्टेट लेवल. इट हैज़ हेल्प्ड एम्पावर थाउजेंड्स ऑफ विलेज वेमेन. दिस इज़ ऑल्सो वेरी गुड एग्जाम्पल. सो इस तरीके से हमने एग्जाम्पल्स भी ले लिए. अगर आपके पास टाइम कम है और आपको समझ नहीं आ रहा कि एग्जाम्पल्स कहाँ से लें, तो अगेन जो चीज़ें आपने प्रिलिम्स के लिए पढ़ी थी उसमें बहुत सारा डेटा होता है, उसको बस कंपाइल कीजिए. प्रीलिम्स के लिए जो स्कीम्स आपने पढ़ी थी वो आपके जीएस मेंस में या एसेज में आपको मेंशन करना है. जैसे ये PT365 विजन PT365 का इंडेक्स है, उसमें स्कीम्स रिलेटेड टू वुमेन दे रखी है. टाइम कम है तो बस वो स्कीम्स याद रखिए और उसको अपने आंसर्स में मेंशन कीजिए. या फिर सोशल इश्यूज़ पे जो PT365 है उसमें वुमेन्स इश्यूज़ मेंशनड होते हैं, तो उसमें वुमेन्स रिलेटेड जो करंट अफेयर्स वाला पोर्शन है उसको आप अपने एसेज में मेंशन कर सकते हैं. सो दैट कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम. सो फ्रेंड्स, वी हैव सीन द इम्पॉर्टेंट एसे टॉपिक्स, द बेसिक्स, इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन थीम्स.
brainstorming approaches, quotable examples, and a demo of how you can choose 10 to 20 such topics. You can revise each compilation in half an hour a day before the exam, a day before your essay exam, and thus you'll be able to write a very good essay. This video was meant to show you how to do it, the techniques that can be used for essay preparation. The techniques are more important, guys, than any ready-made notes, because it's the application of these techniques that will make you innovative and different from your competitors. So friends, I hope this video will help you in preparing, practicing your essays and in scoring good marks. Don't forget to follow the initiative that my batch 2018 has started for you. We intend to help all of the needy aspirants. We are coming together and helping you through our YouTube channel and Facebook page. Stay motivated, fight hard. I'm with you guys. All the best. Take care. Jai Hind.